देखो बच्चों कैसे लकड़ी काटने वाली मशीन पेड़ को कैसे कटिंग कर रही है और उसकी झाड़ियों को कैसे साफ करके उसका पेड़ निकाल दे रहा, अलग कर दे रहा। बच्चों देखो ये है पेड़ काटने वाली मशीन। बच्चों कितने अच्छे से पेड़ कटिंग कर रहा है। बच्चों काट काट के सारे पेड़ सारे जंगल को यहाँ पर बनने वाला है हॉस्पिटल। बच्चों यहाँ जंगल को कटिंग करने के बाद हॉस्पिटल बनेगा। बच्चों ये देखिए जो पेड़ कटिंग होने के बाद उसका जो लकड़ी है बच्चों, इसके टेलर गाड़ी के ऊपर रखा जा रहा है। रखने के बाद बच्चों ये जाएगा बाहर। चलिए बच्चों यहाँ वीडियो देखते रहिएगा बच्चों, और भी मजा आने वाला है वीडियो में। चलिए बच्चों, बाय बाय बच्चों।